अरे भैया को अरे भाई सोने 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 बड़ा चीज कर रहा भाई। भाई अबर में भाई 1v1 अरे फिर एक स्क्वाड आ रहा है भाई, फिर ओ एक स्क्वाड। भाई ओ भाई अरे बहन को भागो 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 नहीं, भागो नहीं, भागो भागो नहीं, भागो नहीं, घुस के मारो। यही चलते हैं, भागने के चक्कर में मरते हैं सिर्फ। अरे मारो बे कहाँ पे है रे? गन है ये ना लड़ा। मार एक मार गन ले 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 ले गन ले मारेगा छू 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 अबे छू अरे कोई तो छू। छुट्टे के साथ खत्म हो गया। ये पीछे से दूसरी स्क्वाड आ रही है, पीछे से। वहीं पे सामने सामने टीपी ले रहा है सामने। अरे मादर चोद क्या बहन चोद दूसरी स्क्वाड भी आ गई थी भाई DP और- सामने। समझ रहा दो स्क्वाड आ गया था। अरे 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 मार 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 जाके मार मार पूरा मार ये लड़की लौड़ा है। अरे लड़की तेजी ऑल पे पड़ गया नाम पीछे के नॉक होवे। अरे और भी बंदा है शशि भैया। पीछे नॉक हो। अरे हटिए ना। आप पीछे उधर पीछे साइड वहाँ मार नॉक है उसको। अरे ऑलरेडी हुआ नहीं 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 नहीं, पता है 100 मेरे पास वो नहीं है भेजने के लिए, नहीं तो हम अभी रिकॉर्ड कर रहे हैं, ठीक है, पूरा मैच रिकॉर्ड करते हैं आज। अरे चिकन डिनर होता है ना, तो तू इसको एडिट करना, ठीक है। भेज देना हमको वीडियो। अरे भेजने में ही तो MB जाता है, तुम मिल के शेयर किया जाता है ये सब भाई, इतना बड़ा फाइल कहाँ से भेजेंगे भाई, पागल है। हाँ साला भेजने में तुमको लग जाएगा लोड़े। तब समझता का नहीं है। कोई आगे आगे Marked a location. हाँ आगे है बंदा कहीं पे। इधर ही सोया हुआ है जिसमें मार नंबर नहीं ब्रो अच्छा है। नहीं भाई सुन रहा हूँ। नहीं है अबे अरे भाई गलत लैंडिंग हुआ भाई, बहुत गंदा। अरे भाई इस देखो गलत ले। बचने के चक्कर में भागोगे ना ब्रो तो कभी किल नहीं आएगा। हाँ भाई जैसे मैं उतरा भाई बाजन लेके तैयार बंदा वो हाँ पीछा किए जा रहा है। वही होता है क्यों। अरे वो ऊपर अरे अंदर बंदा है। ये एक बंद घुसी ना पीछे तक side घुसी घुसी एक नंबर के नूब है। एमो किसका एमो चाहिए आपको? 5 का। 5 का नहीं है मेरे पास, 40 ही है। इसी बिल्डिंग के छत के ऊपर में बंदा है। पीछे में आओ ना। पीछे वाला, साइड में आओ। हाँ पीछे वाला को देखो पहले यार। नंबर 3 आप कहाँ से हो ब्रो? नॉक किए वहीं पे। अरे
पीछे रही, वो पीछे कर रहा पीछे खत्म रही, करेगा। पीछे रही, पीछे रही है। पीछे ही है बंदा। ऑल डेड। ऑल डेड बोलते ब्रो, मजा आ गया। फिर 10 का 10 किल हो गया तो का। देखो ना बोल रहा है क्या है माइक इसके तो। हॉल पे। हाँ ऑल पे वही गया है माइक के तो। अरे वही था जो गरिया नहीं था। अरे अरे अरे, अरे नेट पे कर रहा है भाई। बंदा है। पीछे से मार रहा रे है। रे लवड़ा। इधर ही से उगरा मार खत्म कर। ऐसे मूव ना होगा बस। अरे मेरे पास। बेंच देखी ना 8 किल कर ले। 8 किल कर ले कई। अरे एवा बंदा एवा होगा रे हाँ बॉट हाँ, उसी को जा रहा है, फिनिश करते, रुको ना। तूने अभी मारा, वो किधर मारा? सब बहुत पीछे मारे हैं। नहीं नहीं वो नहीं था। नेट पे नेट कर रहा है रे भाई, VSS चला रहा है। अरे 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 ऊपर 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 ऊपर। नॉक है साले लेकिन। M4 और लो। M4 है, और गोली लो। M4 है मेरे पास। 10 है 10 है। नहीं नहीं, घुसना नहीं है, बेकार है घुसना ब्रो, यहाँ पे घुस के नहीं मार सकते, गलत गेम हो जाएगा। एक Marked तो a बंदा इस location. साइड में है। सुनिए सर, यहाँ पे गोलंबा आप है। आइए ना पीछे। आप लोग अरे यहाँ कहाँ से हो? उठेंगे मार देगा साला, पिक किए हुए। भाई वो अस्की। अरे वही है रे अनमोल ओपी नहीं था। हाँ देख रहा तो किया ना नॉक हाँ, नॉक। अस्किनो वाला है वो। देख रहा वहां से इसकी पिक कर रहा। आंसू तुम्हारे पास फूल स्कोप वाला। रखना Marked a मतलब location. यहाँ पे। और रुकिए ना, देख रहे हैं देख रहे हैं। इसको मार देगा ना भाई तो मादर चोद। हमें को देखे हुए है तक में से। उठेंगे क्यों मार देगा। भाई वो कुछ बोल रहा है, उसका आंसर का जवाब। आराम से। मुंबई से है भाई, ओके ब्रो। कौन है? नंबर 3 से पूछ। अच्छा वो। अच्छा अच्छा। वहीं पे सोए रहिएगा शशि भाई, आप ही पे। बहुत सही बहुत सही। ट्रैक एमओ अब देगा शॉटगन नॉक बच देगा गया हमारे नॉक पास। देगा। अरे नॉक कहाँ से दूबे, कुछ है ही नहीं नॉक देने लायक। एमओ नहीं है। जाटा एमओ को नहीं है, शॉटगन सिर्फ है। आप पीछे फॉल बैक कीजिए ना जी, फॉल बैक कीजिए ना आप, स्मोक स्मोक करके थोड़ा सा। नहीं, मार देगा मार देगा, नॉक हो गए तो मेरे पे सब टारगेट है वहीं पे। Let's go. आ रहा। भाई रस कर, मौका नहीं मिलेगा फिर। अरे भाई रस कहाँ, अरे एमो कुछ नहीं है ना ब्रो। सब बोलो डैमेज है पूरा। डैमेज तो है। वेस्ट एड पे सब गया है उन लोग का। मैं बस एमओ तक नहीं है ब्रो, बहुत कम ही एमओ है। अरे शशि भाई, एमओ है आपके पास? 7 का एमओ है तो दिया ना शशि भाई। है साला, मेरे पास एमओ रहता था हम ऐसे ही भागल चलते। अच्छा, अरे वो पीछे वाला बॉर्डर से लूट लेता ना रे। हाँ वो तो लोग भी पूरा भागेगा डैमेज है। भाई। हाँ, एक को खा गए उसको, 3 4 में नॉक दिए हैं उसको। ना तेरी माँ की चीज लूट रहा। छटपटाइल चल रहा है, छटपटाइल। नहीं एक्समैन। अरे पता है भाई मत। Let's go.
घुस भाई घुस घुस। घुस जाओ घुस बोलो, जाओ। अब आज तो पूछो के एमओ मिला था भाई, रुकना। इसको ना नॉक कर दे बहन चोद। ऐसे घुसेंगे ही नहीं ब्रो। रिलोड कर। अरे भाई ये वही था। ओ भाई, एक नंबर बोलते 1v4। वो बोलते भाई। भाई वो उसको मार दिया भाई, सब भाई जानता है क्या था? सब लूट था साला। गाड़ियाँ लेके जाएं कहाँ पर? कहाँ अरे देख रहा था कहाँ आरजे देख रहा था कहाँ पे सोया हुआ था।